नौवे गुरु पैदा हुए गुरु के महल में गुरु पैदा हुए गुरु के महल में नौवें गुरु पैदा हुए गुरु के महल में था अमृत सर हर गोबिंद जी की टहल में था अमृत सर हर बहादुरी बालक की देख देख दे दिए त्याग मल को नाम तब से देख दे दिए बाबा बका कह दिया था आठवें गुरु बाईस मंजियों में फिर तलाश की शुरू मक्खन बाणे का बेड़ा पार लगाया मक्खन बाणे का बेड़ा पार लगाया उसने गुरुला धोरे ये लोगों को बताया चक की नगर बसाया नौवे बादशाह जो बाद में आनंदपुर के नाम से सजा जो अनंतुर के नाम से सजा। पंडितों ने लगाई वही गुहार एक धर्म को बचाने की गुरु से की पुकार बोले गुरु चलेंगे शहादत के रास्ते हम सवार देंगे हिंदुओं के वास्ते, हम सीस सब की आजादी पे करके दावेदारियां आगरा में की गई थी गिरफ्तारियां गिरफ्तारियां फिर दिल्ली कोतवाली वो सदर में कैद थे फिर दिल्ली कोतवाली वो सदर में कैद थे हजारों लाखों लोग उस नदर में कैद थे उस नूर ने तो दिल्ली को पुर नूर कर दिया शहादतों ने चांदनी से चौक भर दिया शहादतों ने चांदनी से चौक भर दिया हुआ न जुल्म अब तलक जो छल फरेब से कैसा पाप हो गया और अंगजेब से एक मरहला शुरू जो पंजाब में हुआ उस काम काम रकाब में हुआ गुरु के वास्ते तो सारा कुछ लुटा दिया पर जारा लखी शाह ने अपना घर जला दिया, दिया। गुरु ने दे ये जिथे जहाँ से बल दिए जैता जी शीस ले गए उसी ओर चल दिए उसी ओर चल दिए नौ साल के गोबिंद से करार किए थे आनंदपुर में पहुँच संस्कार किए थे संस्कार किए थे औरों के लिए जो गुरु शहीद हो गए फिर हर मजहब के लोग ही मुरीद हो गए जो धर्म की हिफाजतों में शीस दे गए वो नफरतों को अमन की आशीष दे गए नवा महल्ला पढ़ के अपने गुर को सिमरिए नवा महल्ला पढ़ के अपने गुर को सिमरिए नौनिध के लिए तेग बहादुर को सिमरिए, उस तेग ने ही कलम की सतगुरु ने ही सरताज से गाथा लिखाई है सब मिलके दे रहे हैं जो वादर तो देखिए मिसाल है जो हिंद की चादर तो देखिए मिसाल है जो हिंद की चादर तो देखिए मिसाल है जो हिंद की चादर तो देखिए